गाइस, कैसे आप सब उम्मीद होगी सब सही होंगे। और मैंने ये गाड़ी बाई की है, ये देखो तो प्यारी है, लाइटें फुल। अंदर से दिखाऊं? ये देखो, आप कह रहे हो कि ये दरवाज़ा है, इसको खोल के अंदर जाओ, ये प्रेस किया, बट नहीं यार, इसकी की चाहिए होती है, तो की तो अभी मेरे पास नहीं है। उसकी अभी की मैं लाता हूँ, एक मिनट में आपसे की लेके इसकी मिलता हूँ। गाइस मुझे फाइनल इसकी की मिल चुकी है। अरे भाई, मैंने शो करना था, ये देखो आप समझ रहे होगे चाबी नहीं है, बट नहीं यार, ये देखो मैं यहाँ से आता हूँ, की से नहीं खोलनी मुझे। ये देखो इस पे एक बटन है, अगर मैं इसको मोड़ूं, ये प्रेस करूं, खुली, ये देखो खुल गई भाई। स्पोर्ट्स एडिशन कार है भाई, स्पोर्ट्स वो ऑफ रोडिंग कार है भाई। कैमरा किधर लगाऊं? काम करता है, इधर लगाता हूँ कैमरा भाई, अच्छा दिखना चाहिए यार। तो ये है मेरी ब्रांड न्यू कार, गियर वगैरह ये सब कुछ। ये देखो बटन लगे हुए एक एक, और मेरा पाँव देखो इस वक्त किधर, ये क्लच तक पहुंच गया। और भाई अंदर से देखो क्या अल्लाह, अरे बम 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 है तो भाई की गाड़ी तगड़ी भाई। ये देखो इधर से कैसी लगती है भाई, हॉर्न बजाऊं? सुनना हॉर्न, सुना भाई, तगड़ी गाड़ी है फुल। इंडिकेटर चलाए, साउंड सुनो, ये देखो उधर बज रहे हैं। मैं बाहर से दिखाता हूँ, ये देखो ये गाड़ी की है। मैं गाड़ी से बाहर उतरा, मैं पहले ये दरवाजा खोलता हूँ, 3 2 1 को। ये देखो भाई लेदर की सीटें हैं भाई, क्या तगड़ी है। तो गाइस ये थी मेरी इस गाड़ी की वीडियो, मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, सी यू लेटर।